दोस्तों रात में नींद के वक्त अगर आप सो रहे हैं, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों या फिर यंग एज के लोग, और सोते वक्त रात में खांसी के ठसके टाइप के आते हैं, आपको अचानक से आप सो रहे हैं और नींद के वक्त ही जब भी आप सोने जाते हैं आपको खांसी आने लगती है और उठकर बैठना पड़ता है। ऐसे केसेस में मैक्सिमम दोस्तों लैकेसिस 200 पावर में 2 से 4 दिन, ज्यादा दिन ले लेना, रात में सोते समय ही आप 2 से 4 दिन लैकेसिस 2 से 3 ड्रॉप सीधे जबान पर ले ले, आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। इस तरह की होम्योपैथिक टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।